ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. هر قسم کی حمد و ثنا، کبریائی بڑائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے، بے شمار درود و سلام اللہ کے آخری نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. قابل احترام بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، عزیز بچوں اور میری پردہ نشین ماں اور بہنوں، میں نے خطبے کے بعد سورۃ توبہ کی آیت نمبر 103 آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس کے تناظر میں اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن زکوٰۃ کی اہمیت اور اس کی تاریخ مختصر آپ کے سامنے انشاءاللہ رکھنے کی کوشش کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قابل قدر ساتھیو، ہم یہ جانتے ہیں کہ آج پوری دنیا معاشی اعتبار سے غربت و افلاس کی چکی میں پس رہی ہے، خاص طور سے ترقی کے نام پر. آج دنیا کے منہ پر ایک بہت بڑا تماچا ہے، اور خاص طور سے معاشیات کے جو ماہرین ان کے لیے یہ قابل شرم کہ آج دولت و وسائل کی فراوانی کے باوجود دنیا کے اکثر و بیشتر حصے میں موجود افراد تن ڈھانکنے کے لیے کپڑے اور اسی طرح سے اپنا پیٹ بھرنے کے لیے لوٹنے لوٹنے کے محتاج ہیں. اگر ہم اسلامی تاریخ پر نگاہ ڈالتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں ایک ایسا معاشی نظام عطا فرمایا ہے کہ اگر اس کو لاگو کر دیا جائے اور صحیح طور سے اس نظام کی پابندی کر لی جائے تو خاص طور سے غربت و افلاس کا خاتمہ ہو سکے گا. اور ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ جب مخیر حضرات
अपने सदकात को लेकर के, अपने जकात को लेकर के मसाकीन को ढूंढते फिरेंगे और उन्हें कोई लेने वाला ना मिलेगा। इसलिए यह सिर्फ और सिर्फ दावा नहीं है, बल्कि आज से 1400 साल पहले अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ना सिर्फ पेशीन गोई है, बल्कि उम्मत मुस्लिमा अपनी आँखों से सदियों तक निज़ाम ज़कात और माशी निज़ाम के जो उसूल और जवाबित इस्लाम ने हमें दिए थे उसके समरात और नतायज ये दुनिया देख चुकी है। हम और आप इस बात को बखूबी जानते हैं कि इस्लाम के अंदर अकायद व नज़रियात की तब्दीली के साथ अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्रोग्राम में ये बात भी शामिल थी कि लोगों के माशी हालत को दुरुस्त किया जाए। और अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर सीरत पर हम निगाह डालें तो पता ये चलता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब बेइज्जत हुई और ख़ास तौर से मक्की ज़िंदगी पर अगर हम गौर करें तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कुरान मजीद के तालीमात की रोशनी में माशी मामलात से मुतालिक या माशियात के निज़ाम से मुतालिक एक वाज़ह नक्शा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मौजूद था और उसके तनाजुर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माशी मामलात को मुस्तकबिल के आईने में देख रहे थे। अगर आप इसका अंदाज़ा करना चाहें तो मैं आपके सामने सही बुखारी की एक रिवायत आपके सामने पेश करूँ, आपको अंदाज़ा होगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माशी एतबार से कैसा सोच रहे थे और आपके जहन में कौन सा निज़ाम था। हजरत अदी बिन हातिम रदी अल्लाह ताला अन्हु जो उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे वही रावी हैं और सही बुखारी के अंदर ये रवायत मौजूद है। वो कहते हैं कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मौजूद था और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दो लोग आए, यके बात दीगरे अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माशी बदहाली और बदअमनी के मुतालिक वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकवा कर रहे थे, शिकायत कर रहे थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा से टेक लगा करके बैठे हुए हैं। एक शख्स कहता है या रसूल अल्लाह मईशत हमारी तबाह हो चुकी है, हमारे तन ढाँकने के लिए कपड़े नहीं हैं और पेट भरने के लिए लुकमा मैसर नहीं है। दूसरा कहता है ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते कट चुके हैं, सफ़र करना ये ख़तरों से खाली नहीं है, हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों की बातें सुनी, आप टेक लगाए हुए थे खाने काबा की दीवार से, आप सीधे होकर के बैठ गए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपने ये शिकायत की है कि माशी बदहाली है, लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि एक दौर आएगा बहुत कम वक्त में ऐसा होगा कि एक इंसान अपने सदकात को लेकर के मसाकीन को तलाश करेगा, ढूंढेगा, लेकिन उसके सदक़े को कोई लेने वाला ना मिलेगा। और कहा बदअमनी की आपने शिकायत की है, मैं ये समझता हूँ कि बहुत थोड़े वक्त में ऐसे हालात पैदा होंगे कि एक काफिला मक्का की तरफ आएगा और कोई हिफाजती दस्ता उसके साथ में नहीं होगा। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबकि मक्की हालत है, यानी मुसलमान बहुत कम तादाद में हैं, कमज़ोर हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जुमला कि एक वक्त आएगा कि लोग अपने सदकात व ज़कात को लेकर के देने वालों को लेने वालों को तलाश करेंगे लेकिन कोई नहीं मिलेगा। आप ज़रा तसव्वुर करो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहन में जाहिर सी बात है माशी एतबार से और माशी हालात को सुधारने के एतबार से अल्लाह के नबी वसल्लम के जहन में एक नक्शा मौजूद था और उसी के तनाजुर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात फरमा रहे थे। और आप देखिए कि बहुत ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रफ़का यानी सहाबे कराम रिज़वानल्लाहु अलैहिम अजमईन ने कुरान मजीद के हिदायात की रोशनी में उसके तालीमात की रोशनी में गुरबत के तदारुक के लिए, गुरबत के खात्मे के लिए उन लोगों ने इस तरह से मनसूबा बंदी की कि आप देखें सन 35 हिजरी में
हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत है, और ख़ास तौर से दौरे बनू उमैया को अगर आप देखेंगे तो पता ये चलेगा कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशीन गोई वो साबित हुई कि उस दौर में लोग अपने ज़कात व सदक़ात लेकर के लेने वालों को तलाश कर रहे थे लेकिन कोई लेने वाला नहीं उनको मिल रहा था। तो यकीनन इस्लाम ने ना सिर्फ ये कि हमारे अकायद और इसी तरह से हमारे नज़रियात को दुरुस्त करने के लिए निज़ाम और इसी तरह से कुरान अजीज़ को नाजिल फरमाया है, बल्कि इस्लाम की ये खुसूसियत है, ये ऐसा जमालो कमाल वाला दीन है कि जिसके अरकान और जिसके अहकाम ये इंसान के ख़ास तौर से माशी हालात और अमली एतबार से एक मंसूबा बंदी इस्लाम ये रखता है कि इबादत के एतबार से अकायद के एतबार से जहाँ लोगों के हालात दुरुस्त हों वहाँ माशी एतबार से भी लोगों के हालात दुरुस्त हों। आप देख इस्लाम में अगर इनके इबादात पर आप निगाह डालें, नमाज अमली एतबार से जहाँ पाँच वक्त में अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारगाह में एक दूसरे के साथ जुड़कर खड़े रहने की और एक प्लेटफार्म पर आने की तालीम है, और रोज़े में ख़ास तौर से आप देखें कि रोज़े के फर्जियत का जो मकसद है, मकसद क्या है रोज़े की फर्जियत का, कि हर इंसान के दिल में गुरबत के तई गरीबों के तई ये एहसास पैदा हो जाए कि एक इंसान अगर भूखा प्यासा रहेगा तो उसको क्या तकलीफ होती है। तो आप देखें इस बात को और इस बात पर गौर करें कि जहां इस्लाम ने पांच वक्त में मुसलमानों को एक दूसरे के साथ जुड़ करके अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारगाह में खड़े होने की तालीम दी है, क्या ये इस्लाम और ये शरीयत इस बात को गवारा कर सकती है कि एक इंसान अच्छे कपड़े में जर्क बर्क लिबास में खड़ा हो और दूसरा इंसान उसके बदन पर कपड़े के नाम पर चिथड़े हों, एक इंसान के पेट भरे हुए हों और दूसरा इंसान लुकमे का मोहताज हो, क्या शरीयत इस बात को गवारा कर सकती है। तो ये जो पांच वक्ता हम नमाज अदा करते हैं, ख़ास तौर से इस बात का ये एहसास है कि मुसलमानों को हर एतबार से यकसानियत होनी चाहिए और एक दूसरे का हमको ख्याल करना है, कौन इंसान भूखा है, किसको क्या ज़रूरत है, माली एतबार से हर इंसान की जिम्मेदारी है कि वह दूसरे का ताउन करे। तो इस्लाम में ख़ास तौर से इस निज़ाम को, ख़ास तौर से माली निज़ाम को आप मक्की दौर में देखें, छोटी छोटी आयतें, छोटी छोटी सूरतें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल फरमाई, इसलिए कि वहाँ कोई इस्लामी रियासत नहीं थी लेकिन सदक़ात व खैरात की तरफ तरगीब दिया जा रहा है। आप देखें कुरान में सूरा नाजिल हो रही है, वैलुल लिकुल्ल हुमज़ा तिल्लो मज़ा, वैल है, बर्बादी है उस इंसान के लिए कि जब सामने होता है तो ताने कसता है और जब पीठ के पीछे होता है तो बुराई करता है। वैलुल लिकुल्ल हुमज़ा तिल्लो मज़ा अल्लज़ी जमअ मालं वअद्दा, ये वही इंसान है जो माल को गिन गिन करके उसको जमा करता है, इकट्ठा करता है। अल्लज़ी जमअ मालं वअद्दा यहसबु अन्न मालहु अखलदा, वो ये सोचता है कि उसका ये माल हमेशा उसके साथ में रहेगा। तो मक्की जिंदगी में ये जो सूरतें सब नाजिल हुई इसके अंदर यही तालीम है कि यहाँ ख़ास तौर से उभारा जा रहा है सदक़ा व खैरात की तरफ, तालीम दी जा रही है, बताया जा रहा है कि माल को गिन गिन के नहीं रखना है, उसको जमा नहीं करना है, ये माल हमेशा तुम्हारे साथ नहीं रहेगा, बल्कि माल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसलिए दिया है कि एक दूसरे का आप ख्याल करें। और इसी तरह से आप आगे बढ़ें, अरअयतल्लज़ी युकद्दिबु बिद्दीन, अल्लाह फरमाते हैं ऐ नबी आप उसको नहीं देखते जो जजा और सज़ा को नहीं मानता है, यानी आखिरत पर उसका यकीन नहीं है। वला यहुज़ु अला तआमिल मिस्कीन, और वो मिस्कीनों को खाना खिलाने पर तरगीब नहीं देता है। अल्लज़ी यदुउ अल्यतीम, और इसी तरह से मिस्कीनों को धक्का दे करके बाहर कर देता है। तो छोटी छोटी आयतों में अल्लाह ताला ने मक्की ज़िंदगी में ख़ास तौर से छोटी छोटी सूरतें नाजिल फरमा करके और इसी तरह से मुसलमानों की जहन साजी की गई, मुसलमानों के जहनों को बनाया गया कि माल अगर आप जमा करते हैं, इकट्ठा करते हैं, या अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माल दिया हुआ है तो उस माल का हक ये है कि उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन के बताए हुए रास्ते में सर्फ करें, उसको खर्च करें। हमारे समाज में, हमारे मुआशरे में जो गरीब हैं,
जो लोग मोहताज हैं उनकी दस्तगीरी की जाए, उनकी किफालत की जाए, माल उन तक पहुंचाया जाए, ताकि जहां अकीदे के एतबार से सारे लोग एक जैसे हैं, इसी एतबार से माली एतबार से भी सारे लोग एक जैसे हो जाएं, कोई गरीब ना बचे, कोई नादार ना बचे, कोई मुफलिस ना बचे। ये सारी तालीमात मक्के की ज़िंदगी में दी जा रही है। और इसी तरह से अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में पहुँचे, मदीना में आने के बाद आप देखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के बाद सबसे पहला मसाला जो दरपेश था वो माशी मसाला ही था, ख़ास तौर से उन मुसलमानों के लिए जो मक्का से हिजरत करके मदीना पहुँचे थे। वहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन मुहाजिर मुसलमानों की रिहाइश के लिए, उनके माशी निज़ाम को दुरुस्त करने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ के लोगों से, अनसार से आपने मवाखात करवाई, भाईचारगी करवाया। इसलिए कि उस वक्त वरासत के अहकाम इस्लाम में नहीं आए थे, तो इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे वक्त में भाईचारगी करवाई और उन लोगों ने उस भाईचारगी का वो नमूना पेश किया जो रहती दुनिया तक नहीं मिल सकती है, जिसकी मिसाल कोई नहीं है। वल्लदीना तबव्वउ दार वल ईमान يحبون من هاجر اليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما اوتوا ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة। अल्लाह ने फरमाया कि वो लोग कि जिनके दिल में ईमान पहले से घर कर चुका था, यानी इन मुसलमानों के आने से पहले, मक्का पहुंचने से पहले वो मोमिन हो चुके थे, ईमान ला चुके थे। يحبون من هاجر اليهم, जो लोग उनके तरफ अपने घर बार को छोड़ करके जाते थे वो उनसे मोहब्बत करते थे, उनके ऊपर अपनी जान निछावर करते थे। वला यजिदूना फी सुदूरिहिम हाजतम मिम्मा ऊतू, और ख़ास तौर से जो कुछ वो दे देते थे उसके ताल्लुक से अपने दिल में कोई गम नहीं रखते थे, कोई कजी नहीं रखते थे। यानी उनके दिलों की कैफियत बयान की गई है, यानी जो कुछ देते थे खुशदिली के साथ देते थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा के लिए देते थे। युसिरून अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा, ज़रूरतमंद होने के बावजूद भी अपनी ज़रूरत पर दूसरों को तरजीह दिया करते थे। उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, अल्लाह फरमाते हैं कामयाब यही लोग हैं। तो मदनी ज़िंदगी में अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आयतें नाजिल हुईं, उस सूरतें नाजिल हुईं जिसमें ज़कात व सदक़ात से मुतालिक तरगीब भी थी और ख़ास तौर से मदनी ज़िंदगी में ज़कात के फ़र्ज़ियत का हुक्म भी आया, यानी मक्की ज़िंदगी में सदक़ात की तरगीब दी गई, मुसलमानों की जहन साजी की गई और उसके बाद मदनी ज़िंदगी में ज़कात का हुक्म हुआ। खुज़ मिन अमवालिहिम सदक़तन तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप लोगों से, लोगों के मालों में से ज़कात ले करके उनके मालों को आप पाक कीजिए और उन्हें नेकी में आगे बढ़ाइए। वसल्ले अलैहिम, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए आप दुआएं भी कीजिए। इन्ना सलात का सकनुल लहुम, आपका उनके लिए दुआ करना ये उनके लिए इत्मीनान कल्ब का सबब है। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह रब्बुल आलमीन सुनता है और जानता है। तो मदनी ज़िंदगी में ख़ास तौर से ज़कात की फ़र्ज़ियत हुई और इसके तनाजुर में कई सारी आयतें नाजिल हुईं जिसमें ज़कात की तरगीब दी गई, और छोटे छोटे जुमले में, और तकरीबन आप देखें तो नमाज और ज़कात का ज़िक्र कुरान में तकरीबन 83 मरतबा आया हुआ है, नमाज के साथ ज़कात का हुक्म, यानी ये दोनों जुदा नहीं हैं। और इसीलिए हज़रत अबूबकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा था, वल्लाहि ला उक़ातिलन्ना मन फर्रका बैन सलाति व ज़का, कहा कि अल्लाह की कसम मैं उससे लड़ता रहूँगा, जंग करता रहूँगा जो नमाज और ज़कात के दरमियान तफरीक करेगा। यानी नमाज तो पढ़ेगा, इबादतें तो करेगा, लेकिन अपने माल को अल्लाह के बताए हुए रास्ते में खर्च नहीं करेगा, ज़कात नहीं देगा, मैं उससे जंग करूँगा, जिहाद करूँगा और लड़ता रहूँगा। कहते हैं मैं लड़ता रहूँगा यहाँ तक कि एक शख्स के ऊपर अगर ऊंट बांधने की रस्सी भी वाजिब है बतौर ज़कात के, तो मैं उससे लड़ूंगा, उससे वो हक हासिल करूंगा। और इसी तरह से ख़ास तौर से जब इस्लामी हुकूमत और इस्लामी रियासत का क़याम हुआ, तो ख़ास तौर से जो आयतें नाजिल हुई, अल्लाह ने फरमाया
والذين امكناهم في الارض اقاموا الصلاه واتوا الزكاه। कहा जब अल्लाह रब्बुल आलमीन मुसलमानों को इस सरजमीन के ऊपर कुव्वत दे दे, इख्तदार दे दे, तो उनकी जिम्मेदारी यह है कि वो नमाज को कायम करें और जक़ात के निज़ाम को नाफिज करें। तो ये तालीम हुई अल्लाह रब्बुल आलमीन के जानिब से। तो मदनी ज़िंदगी में जक़ात का निज़ाम यानी बाकायदा हुक्मरान के ऊपर ये वाजिब। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मुआद बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को यमन की तरफ रवाना कर रहे हैं, कह रहे हैं अय मुआद तुम जा रहे हो एक ऐसे कौम की तरफ जो अहले किताब है, जब तुम उनके पास जाओ तो उन्हें तुम सबसे पहले तौहीद और अकीदे का दर्स देना, जब वो उसको मान लें अपने अकीदे की इसलाह कर लें तो उनसे कहना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पांच वक्त की नमाज फ़र्ज की है। जब नमाज पढ़ने लगें तो फिर उनको बताना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम में से जो साहिब माल हैं और साहिब निसाब हैं उनके ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़कात फ़र्ज की है। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो नक्शा बयान कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको रुख्सत कर रहे हैं, मैं घोड़े पर सवार, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घोड़े की नकेल पकड़े हुए हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको ये नसीहत कर रहे हैं, वसीयत कह रहे हैं कि मैंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सवार हो जाइए मैं पैदल चलता हूँ, आपने रोक दिया, कहा तुम बैठे रहो। कहा कि ऐ मुआज़ हो सकता है जब इसके बाद तुम मदीना वापस आओ तुम मेरी कब्र और मेरी मस्जिद की ज़ियारत करो, हो सकता है मेरी आपसे मुलाकात ना हो। हजरत मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु उनके आंखों से आंसू जारी हो गए, रोने लगे और उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ मुआज़ यकीनन कयामत के दिन मुझसे सबसे ज़्यादा करीब वो होगा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन का तकवा अख्तियार करेगा, जो मुत्तकी होगा परहेजगार होगा, वो दुनिया के किसी भी कोने का रहने वाला हो जो मुत्तकी होगा परहेजगार होगा वही कयामत के दिन मुझसे सबसे ज़्यादा करीब होगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी और मुसलमानों के माशी हालत को दुरुस्त करने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मनसूबाबंदी फरमाई। कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो आयतें नाजिल फरमाईं उन आयतों को अल्लाह के नबी वसल्लम ने बाइन ही नाफिस फरमाया। अल्लाह फरमाते हैं वफ़ी अमवालहिम हक़ुल लिस्साइल वल महरूम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमको निज़ाम दिया है वो निज़ाम अदल व इंसाफ के ऊपर मबनी है। आप देखें कि अदल व इंसाफ की दुनिया में वो इंसान जो दूसरों का हक मारे, जो दूसरों की हक तलफी करे, उसको हराम खोर और जालिम कहा जाता है। और अल्लाह ने यह फरमाया कि तुम्हारे मालों में मांगने वालों और ना मांगने वालों का हक है। तो ज़रा सोचिए जो माल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें दिया है उसमें लोगों के हुकूक हैं, जब तक उसकी अदायगी नहीं होगी तब तक हमारा माल पाक नहीं हो सकता है। इसीलिए तालीम है वअनफिकू मिन क़ब्ल अन यातिया अहदकुमुल मौत, ऐ लोगो मौत आने से पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो कुछ दिया है उसमें से खर्च किया करो, तुम्हारे माल में मांगने वाले ना मांगने वाले सारे लोगों के हुकूक हैं। तो अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माल दिया है तो ख़ास तौर से माली ताल्लुक से इस्लाम का जो निज़ाम है उस निज़ाम को हमें समझने की ज़रूरत है कि आखिर हमारे माल में किन किन लोगों का हक है और कितने माल में हमारे ऊपर कितना माल देना ज़रूरी है, ये सारे निज़ाम का हमारे लिए जानना ज़रूरी है। तो बताना ये मकसूद है कि इस्लाम में हर पहलू के ताल्लुक से इस्लाम में रहनुमाई की गई है। सिर्फ अकायद के ताल्लुक से इबादात के ताल्लुक से इस्लाम के अंदर रहनुमाई नहीं है, बल्कि हर वो चीज़ें हर वो बातें कि जिससे दौलतमंद और गरीब हर तबके के लिए दुनिया और आखिरत के एतबार से भलाई हो इस्लाम में उसके ताल्लुक से रहनुमाई मौजूद है। आप तसव्वुर कीजिए कि इस्लाम में ये इस्लाम की खूबी नहीं होती कि अगर इसमें खाली तलकीन और तालीम हिदायत और रहनुमाई के ताल्लुक से तलकीन और तालीम होती। एक इंसान बीमार है उसको दवा की ज़रूरत है, एक आदमी भूखा है उसको खाने की ज़रूरत है, वाज़ो नसीहत से उसका पेट नहीं भर सकता है और ना ही बीमार इंसान का इलाज हो सकता है, नहीं हो सकता है। इसीलिए इस्लाम ने
इनफरादियत की हिफाजत करते हुए इज्तमाइयत को भी कायम रखा है। इस्लामी तालीमात जितने भी हैं वो एक तरफ तो हमारे आपके ताल्लुकात अल्लाह रब्बुल आलमीन से जोड़ते हैं, वहीं बंदों के ताल्लुकात बंदों से भी जोड़ते हैं। तो ये इस्लामी तालीमात की सबसे बड़ी खूबी है। इसीलिए कुरान अजीज के अंदर जहां अकीदे के ताल्लुक से, इबादात के ताल्लुक से रहनुमाई मौजूद है, वहीं इस बात की भी रहनुमाई मौजूद है कि तुम्हारे समाज में जो लोग बीमार हैं, माली एतबार से उन्हें माल की ज़रूरत है, उन्हें दवाइयाँ आप फराहम कीजिए, उन्हें माल फराहम कीजिए। जो भूखे नंगे हैं उनको आप कपड़े मैसर कीजिए, जो अपना पेट नहीं भर सकते उनका पेट आप भरिए। यही जो है तालीम है इस्लाम की कि हुकूकुल्लाह हुकूकुल इबाद दोनों पहलुओं को इंसान ले करके चले, यही इस्लाम की तालीम है और यही एक सच्चे मोमिन का तरीका होना चाहिए। तो अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पेशीन गोई की थी कि एक दौर आएगा कि जिस दौर में सदका ज़कात देने वाले वो लेने वालों को तलाश करेंगे, कोई लेने वाला नहीं मिलेगा। ये चीज़ हो चुका है, यह दौर दौरे उस्मानी और दौरे बनू उमैया में ये चीज़ हो चुका है, लेकिन आज उम्मत मुस्लिमा इस निज़ाम को मानने के लिए तैयार नहीं है। आज हम अपनी गुर्बत अफलास को ख़त्म करने के लिए दूसरों के सामने हाथ फैलाते हैं, जबकि हमारे अंदर वो तालीमात मौजूद है कि अगर सही तौर से उम्मत मुस्लिमा उसको नाफिज कर ले, उसको अपनी ज़िंदगी में उतार ले, तो हमारे समाज से, हमारे मुआशरे से गुर्बत अफलास ख़त्म हो जाएगा। तो हमारे लिए जानना ज़रूरी है कि आखिर वो माशी निज़ाम क्या हैं जो अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदनी दौर में नाफिज फरमाया और मुसलमानों की उसके तई जहन साजी फरमाई और जिसके समरातों नतायज से मुसलमान फैज़याब हुए, उसका जानना हमारे लिए ज़रूरी है। इंशाअल्लाह फिर आपके सामने ये बातें मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। अल्लाह से दुआ है कि लाल आलमीन हम सबको इस्लामी तालीमात की रोशनी में अपने तमाम मामलात पर इलाह आलमीन अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हर किस्म की बदअमली से इलाह आलमीन हमारी हिफाजत फरमाए। इलाह आलमीन ये जो महीना है इस महीने को हमारे लिए खैर बरकत का महीना बना। इलाह आलमीन ये जो महीना है ये महीना हमारे लिए रहमत बख्शिश का महीना बना। इलाह आलमीन इसमें जुमला हमारे किए गए इबादत को अल्लाह शरफ़ कबूलियत से नवाज दे। इलाल आलमीन हम गुनहगार हैं, ख़ताकार हैं, इलाल आलमीन मगफरत का महीना है, हम सबकी बख्शिश अता बख्शिश फरमा। इलाल आलमीन ये महीना जन्नत में दुखूल का महीना है। इलाल आलमीन हम सबको इस बात की तौफीक अता फरमा कि ज़्यादा से ज़्यादा वो अमाल कर सकें जिससे अल्लाह तेरी रज़ा और तेरी कुर्बत हासिल हो जाए और जन्नत में दाखिला मिल जाए। आमीन रब्बिल आलमीन। بارك الله لنا ولكم في القرآن الحكيم ونفعنا إياكم بما ذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم।